नमस्कार दोस्तों, अगर आप अपने घर परिवार में किसी भी व्यक्ति के खर्राटों से परेशान हैं तो हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस समस्या के दौरान श्वास नली में संक्रमण होता है, इस कारण एयर फ्लो ठीक प्रकार से नहीं हो पाता और फिर गले से जो आवाज़ निकलती है तो इन्हें ही खर्राटे कहा जाता है। खर्राटों के कारण गले में कफ का जमना, गले की सूजन, कभी कभी बढ़ी हुई मुंह की कोशिकाएं, गले में टॉन्सिल, साइनोसाइटिस के कारण बढ़ा हुआ पॉलिपस, मोटापा, शराब का बहुत अधिक सेवन करना जैसे कारण खर्राटों के लिए जिम्मेदार होते हैं। दोस्तों, इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको उपयोग करनी है एक होम्योपैथिक दवा। ये है एलन कंपनी की स्नोरी ड्रॉप। ये दवा होम्योपैथिक स्टोर पर मिलेगी। स्नोरी ड्रॉप में आर्थनिक एल्बम, बेलाडोना, ब्रायोनिया एल्बा, ड्रोसेरा, इचिनेशिया, हिपरसल्फ, हिस्टामिनम, हाइड्रास्टिस, इग्नेशिया जैसी दवाओं का मिश्रण होता है। कारण कोई भी हो, अगर आप खर्राटों से परेशान हैं तो इस दवा का सेवन कर सकते हैं। स्नोरी ड्रॉप गले की घड़घड़ाहट से राहत देती है, सांस लेने की प्रक्रिया को आसान बनाती है, नींद के दौरान नाक की रुकावट को सॉल्व करती है और नाक और गले की सूजन से राहत प्रदान करती है। स्नोरी ड्रॉप में 10 से 12 होम्योपैथिक दवाओं का मिश्रण होता है, इसलिए यह समस्या को जड़ से फ़ायदा पहुंचाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि इस दवा को लेना कैसे है। तो स्नोरी ड्रॉप की 10 बूंदें 1/4 कप पानी में सोने से 1 घंटे पहले इसे लेना है। जब आप बिस्तर पर पहुंच गए हों तो फिर इस दवा की दूसरी डोज लेनी है, जैसे कि 1 घंटे पहले ली थी वैसे। इस दवा को रात में ही 2 बार यूज़ करना है, 1 घंटे के अंतर पर। दिन में 3 बार इस दवा को नहीं लेना है, केवल रात में ही प्रयोग करनी है। 2 डोज 1 घंटे का गैप करके। दवा का प्रयोग 3 से 4 महीने लगातार करना है। धीरे धीरे ये दवा आपकी श्वास नली की सभी समस्याओं को जड़ से दूर कर देगी और आपको खर्राटों की समस्या से निजात दिलाएगी। इस दवा के कुछ ही दिन के प्रयोग से आपकी समस्या जड़ से ठीक होगी। तो दोस्तों, ये था खर्राटों का होम्योपैथिक ड्रॉप। इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक और स्वास्थ्य समस्या के इलाज को लेकर। नमस्कार।